तुमने कभी सोचा है आखिर हमें हिचकी क्यों आता है? अगर तुम सोचते हैं किसी इंसान अगर हमें याद करता है तो हमें हिचकी आता है तो तुम गलत हो। तो सुनो, हमारी फेफड़े के नीचे एक मसल होती है जिसे डायफ्राम कहते हैं। जब आप बहुत जल्दी खाना खाते हो, सॉफ्ट ड्रिंक पीते हो या अचानक एक्साइटेड होते हो, ये मसल इरिटेट हो जाता है। इस इरिटेशन की वजह से डायफ्राम अचानक सिकुड़ने लगता है। इसी वजह से हमारी वोकल कॉर्ड्स तुरंत बंद हो जाता है और एक आवाज निकलती है। और अगर अगली बार कोई बोले कि हमें इसलिए हिचकी आता है क्योंकि हमें किसी ने याद कर रहा है, तो उसके मुंह पे चप्पल ने इस वीडियो को शेयर करके मारो। और ऐसे ही खतरनाक फैक्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ।